क्या आपने कभी सोचा है कि मोटरसाइकिल रेसर्स भयानक दुर्घटनाओं के बाद भी सही सलामत कैसे खड़े हो जाते हैं? तो इसका श्रेय जाता है उस जीनियस को जिसने यह स्मार्ट एयरबैग सिस्टम बनाया है। दोस्तों, जैसे ही राइडर का कंट्रोल बिगड़ता है या टक्कर होती है तो सूट के अंदर लगा सेंसर मिलीसेकंड में एक्टिव हो जाता है और गैस सिलेंडर का वाल्व खुल जाता है। पलक झपकते ही यह सूट एक सुरक्षा कवच की तरफ खुल जाता है जो स्पाइन, गर्दन और कमर जैसे नाजुक अंगों को सुरक्षित कर लेता है। हैरानी की बात यह है कि यह टक्कर के 90% से ज्यादा झटके को अपने अंदर सोख लेता है, यानी जहाँ जान बचने की उम्मीद तक न हो वहाँ यह एयरबैग सिस्टम एक नई जिंदगी दे सकता है। क्या आपको ये पहले से बात पता थी? कमेंट में जरूर बताना और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।